हाय, होला, नमस्ते। मैं हूँ वंडर वुमन और आपका मेरे चैनल में स्वागत है। ओके गाइज, आई नो ये वीडियो बहुत ही लेट है क्योंकि मैं सिंस गणपति भी एक साथ आए थे और मैं थोड़ी मेरे काम के साथ बहुत स्ट्रक अप थी, तो इसलिए ये वीडियो बहुत लेट आ रहा है। आई नो। तो सिंस गणपति अभी चले गए तो मेरे को थोड़ा टाइम मिला एडिटिंग करने का, तो अभी मैं उसके बाद एडिटिंग की हूँ। बट मैं ये वाटरफॉल को बहुत पहले गई थी, बट अनफॉर्चुनेटली काम की वजह से मैं वो एडिट और अपलोड नहीं कर पा रही, तो मैं अभी अपलोड करूंगी। तो गाइस, ये मानसून में मैं एक वाटरफॉल को विजिट किया था जिसका नाम है अदई वाटरफॉल। वो वाटरफॉल पनवेल में ही है, तो पनवेल से वो ज्यादा दूर नहीं है, मतलब इट्स विद इन द पनवेल सिटी इटसेल्फ। तो वो इतना भी मस्त वाटरफॉल था, आइसोलेटेड था, ज्यादा भीड़ भी नहीं थी, तो बहुत मजा आ रहा था और वेदर भी बहुत ही मस्त था। तो गाइज, अदई वाटरफॉल को कैसे जाना है, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं पहले मेरा एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। मैं गई थी बाइक से, तो मैं और मेरा एक दोस्त था, वो जो हम दोनों बाइक पे गए थे वहां पे। तो बाइक से जाना इट्स नॉट अ चैलेंज, यू नो, मतलब आप अगर बाइक है तो आप जा सकते हो आराम से, मस्त अपना कंफर्टेबली। यू कैन ऑल्सो गो बाय योर 4 व्हीलर, सो ज्यादा दिक्कत नहीं होगी आपको। और अगर आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जाना है तो आप इधर खांडेश्वर नहीं तो पनवेल स्टेशन उतर जाना। वहां से आपको शेयरिंग रिक्शा भी मिल सकती है और जो आपको डायरेक्टली अदई गांव में छोड़ देगी, क्योंकि वहां से आप चल के भी जा सकते हो वाटरफॉल तक। तो ये वैसे हम लोग ये रहा वहां पर पहुंचने का वीडियो। तो मैं मेरा वीडियो शेयर करती हूँ, तो लेट्स चेक आउट दैट वीडियो। गाइज, ये था वीडियो वहाँ के फुल एनवायरनमेंट का। पूरा वहाँ पे बहुत मस्त क्लाइमेट था, पूरा मस्त ग्रीनरी था, बहुत अच्छा लग रहा था तो चलने में भी, और इतने कूल और काम एनवायरनमेंट में बहुत मजा आ रहा था। तो वो तो सिर्फ चलने का वीडियो था। अभी वहां से चलने के बाद हम लोग मेन वाटरफॉल पे आ गए। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये इतना बड़ा वाटरफॉल नहीं है, जैसे देवकुंड और अशोका वाटरफॉल का वीडियो आप देख सकते हो, जो मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन करूंगी, तो वो आप चेकआउट कर सकते हो। तो वो उतना बड़ा वाटरफॉल नहीं था, बट सिंस अगर आपको आपकी फैमिली के साथ जाना है, ज्यादा दूर नहीं जाना है, तो आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो। और यहाँ पर आप विजिट करने पर आपको मजा भी बहुत आएगा, क्योंकि यहाँ पर ये वाटरफॉल बहुत कम लोगों को पता है और यहाँ पे ज्यादा लोग भी नहीं आते हैं, तो आप बिल्कुल आराम से वहां से जा सकते हो और एंजॉय कर सकते हो आपकी फैमिली के साथ। तो गाइज, ये सब था द डिटेल्स एंड द वीडियो था रिगार्डिंग द सराउंडिंग्स बिफोर रीचिंग द वाटरफॉल। तो आपको अगर वाटरफॉल का वीडियो देखता है तो लेट्स हैंग आउट फॉर अ मिनट एंड चेक आउट दैट वीडियो।
गाइज ये था वाटरफॉल का वीडियो। ओवरऑल मैंने बहुत मजे किए। वाटरफॉल पे बहुत मजा आ रहा था। पानी के अंदर बैठना मुझे बहुत पसंद है और ज्यादा भीड़ भी नहीं थी तो मेरे को और अच्छा लग रहा था। तो ये था अदई वाटरफॉल का वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज हिट द लाइक बटन, और अगर आपको कुछ थॉट्स है, कमेंट्स है तो प्लीज आप कमेंट्स में डाल सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। और ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगी तो प्लीज अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। सो ये बस मेरी तरफ से ये हफ्ते के लिए सिर्फ इतना ही। अडियोस, बाय, नमस्ते।